क्या आपने कभी देखा है जब प्रकृति ही बन जाए किसी बेचारे जानवर की दुश्मन। एक बार एक जंगल में एक छोटी सी गिलारी एक खुदाई के दौरान एक खुदाई के गड्ढे में गिर गई। उसने बाहर निकलने की कोशिश की, पर गड्ढा इतना गहरा था कि वो कभी नहीं निकल पाई। सोचो, कितनी दर्दनाक मौत मिली उस बेचारी को, सिर्फ इसलिए कि प्रकृति ने उसे अकेले छोड़ दिया। और क्या आपने सुना है जब एक चिड़िया अपने बच्चों को खाना ढूंढने के लिए ले जाती है पर खुद ही एक जाल में फंस जाती है। उसकी चिंता सिर्फ अपने बच्चों की होती है पर वो खुद ही खतरे में पड़ जाती है। प्रकृति कभी कभी कितनी निर्दयी हो सकती है। ऐसे ही शॉकिंग और इमोशनल फैक्ट्स के लिए वीडियो को लाइक करो और चैनल को फॉलो करना मत भूलना।